ओए कार्टून आज बड़ा थोड़ा लग रहे हैं। नहीं भाई, कहानी आगे और भी है। पाकिस्तानी फिल्म देखी होंगी, कुछ आवाजें होती हैं कि कुछ साउंड जो होता है ना थोड़ा टच होता है कहीं ना कहीं, तो ऐसा है कि अब पुलिस मुकाबला घोड़े भाग रहे। अच्छा पुलिस वाले पीछे फायरिंग करते हुए घोड़े भाग रहे, बड़े हुए बड़े हुए बड़े हुए बड़े हुए। चूतिया चूतिया जी मदर चौथ चूतिया, बड़े हुए बड़े हुए बड़े हुए बड़े हुए। डाकू भाग रहे, घर में लगा ताला ताला तोड़ने वाला लंड बड़ा हरामी हो बेटा। लंड अंदर से घुसे भी मदर चौथ चूतिया चूतिया, फिर वहां से डाकू भागे बड़े हुए बड़े हुए बड़े हुए, फिर फायरिंग। भाई शहजादे लगे हो आप तो, गुड हो गया यार। हेलीकॉप्टर आ गया ना, हेलीकॉप्टर ने ग्रेनेड गिरा, वेल डन। इन्होंने बंदूका निकाला, भूसड़ी का फटा जा बेशरम आदमी। फिर भागे बड़े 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 मदर चौथ चूतिया चूतिया। यही नहीं, अभी और सुनिए। पुलिस वाले की गोली लगी तो एम्बुलेंस भी आती, गाड़ू गाड़ू गाड़ू। अब घोड़े भागते हुए जा रहे हैं ना, बड़े हुए अब घोड़ा रुका, घोड़े ने कहा माँ खींचू। बेगैरत। अब ये खुशी में फायर कर रहा है, यही मदर चौथ गधे की लगी, गधा बोला चौथ यार क्या बकवास है यार ये। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। And Pakistani poor and no karobar and no business. It's Mama Piru Parishan. Come on, public.